इश्क में बिखरे हो, बिखर जाना ज़रूरी है। इश्क में बिखरे हो, बिखर जाना ज़रूरी है। तेरे गम को भुलाने के लिए तुझे पाना ज़रूरी है। कि तेरे गम को भुलाने के लिए तुझे पाना ज़रूरी है। और ज़रूरी है सनम मुझको भी अब तू टूट कर चाहे। मिसालें बनने के लिए आशिक को यूँ चाहना ज़रूरी है। कि मिसालें बनने के लिए आशिक को यूँ चाहना ज़रूरी है। रखूँ पायल तेरी उतार कर दस्तार पर अपने। कि रखूँ पायल तेरी उतार कर दस्तार पर अपने। मेरे सर के लिए तेरे घुंघरू का भी आना ज़रूरी है। कि मेरे सर के लिए तेरे घुंघरू का भी आना ज़रूरी है। मिसरे जोड़ कर दरारें सजाऊं दिल की मैं तेरे। उन समय बिखरे दिल को भी लगाना ज़रूरी है। कि उन समय बिखरे दिल को भी लगाना ज़रूरी है। और इत्तफाकन हुई मोहब्बत में कसूर दिल का तो नहीं है। मुकम्मल करने के लिए तेरा मेरा एक हो जाना ज़रूरी है। कि बेलोज़ है ये इश्क मेरा, तू चाहे दाग बन के आ। एक रोज़ तो खिड़की पे मेरी चांद बन के आ। मैं थक गया हूँ नज़्मों की अब आड़ ले लेकर। ऐसा होता है ना कि जब हम सामने वाले से डायरेक्ट नहीं कह पाते तो हम नज़्मों में लिख के कहते हैं कि मैं थक गया हूँ नज़्मों की अब आड़ ले लेकर। मेरे अर्ज़ का कभी तो तू इरशाद बन के आ। जग गए मिसरा है तू पहला हर नज़्म की शुरुआत है। शेर तू जैसे कोई इश्क की ही बात है। कि मिसरा है तू पहला हर नज़्म की शुरुआत है। शेर तू जैसे कोई इश्क की ही बात है। मुखड़ा तेरा जैसे चांद से चकोर लूँ। तुझे मतला कह मैं सबकी वाहवाही बटोर लूँ। कि मुखड़ा तेरा जैसे चांद से चकोर लूँ। तुझे मतला कह मैं सबकी वाहवाही बटोर लूँ। मुक्तक तेरे पाँव पर आकर बनाऊँ मैं। घुंघरू से पायल से फिर उसको सजाऊँ मैं। कि मुक्तक तेरे पाँव पर आकर बनाऊँ मैं। घुंघरू से पायल से फिर उसको सजाऊँ मैं। रदीफ लिखूँ पलकों को होठों को कमल लिखूँ। काफियाँ हैं जुल्फ़ें आँखों को गज़ल लिखूँ। कि रदीफ लिखूँ पलकों को होठों को कमल लिखूँ। काफिया है जुल्फ़ें आँखों को गज़ल लिखूँ। किए हैं नगमे तुझको नज़र बस तू एक नज़र कर दे। शायर बन के बैठा हूँ दिल पे एक बसर कर दे। और दर दर भटकूँ इश्क लिखूँ शागिर्द बनूँ तेरा। दर दर भटकूँ इश्क लिखूँ शागिर्द बनूँ तेरा। तू मुर्शिद बन के मेरी मेरा इश्क अमर कर दे। शुक्रिया ज़बीदा। करीब दिखाई दे रहा है तो ये आखिरी खत लिख रहा हूँ मैं तुम्हारे नाम। पता नहीं जब तक ये तुम्हारे पास पहुँचेगा मेरे सीने में सांसें होंगी भी या नहीं। अच्छा सुनो ना, माफ़ कर देना मुझे जो मैं रिश्ता तोड़कर तुम्हें इस जहान में अकेला छोड़कर जा रहा हूँ। तो मैंने कई बातें बतानी थी जिन्हें बाद में बताने के लिए अब शायद मेरे पास उतना वक्त नहीं। जैसे तुम्हारे माथे पर लगी वो छोटी सी बिंदी मुझे बड़ी प्यारी लगती थी। तुम जब मैं तुम्हारे बालों में वो फूल लगाता था और तुम शर्मा कर हंसती थी। कैसे तुम्हारी झटकती जुल्फ़ों के पानी को मैंने बरसात कहा था। कैसे तुम्हारी आंखों से गिरते आंसुओं को मैंने ओस लिखा था। खैर अफसोस बस इतना है मैं ये सब तुम्हें बता ना सका। जैसे जैसे मेरे सीने से सांसें खत्म होने लगें, चार लोगों के बीच हो रही मेरी बातें दफन होने लगे। जब होने लगे बरसात इस गुजरते सावन में, इकट्ठा होने लगे भीड़ जब मेरे घर के आंगन में। समझना मैं सबसे किए सारे वादे तोड़ चुका हूँ। मैं मेरे अंदर धड़क रही बाकी सांसें भी छोड़ चुका हूँ। और आगे की चार लाइनें बड़ी महत्वपूर्ण है। इन्हें बड़े प्यार से सुनना कि जैसे जैसे सब आएंगे मेरे पास तुम भी आना। मेरे पास आकर छूना मुझे और रोना मत मुझे हंसते हुए बुलाना। आसपास बैठे लोग तुम्हें मेरी अच्छाइयाँ गिनाएंगे। गिनाते गिनाते वो सब फूलों से मेरी अर्थी सजाएंगे। मैं वहीं एक कोने में खड़ा होकर ये सब कुछ देखूंगा पर किसी को नज़र ना आऊँगा। जाते जाते मेरे प्यार का सबूत देते हुए मैं मेरी अर्थी से तुम्हारे लिए एक फूल गिराऊंगा। मेरी अर्थी से गिरे फूल को उठाना तुम, रखना उस किताब में जिसे तुम रोज़ पढ़ती हो। या तो लगाना उसे अपने बालों में या फिर उस आईने के सामने जिसे तुम रोज़ तकती हो। वो फूल हमेशा तुम्हें मेरी याद दिलाएगा। पर क्या भुला दोगी तुम मुझे जब वो मुरझा जाएगा।
अब इसमें दो पर्सपेक्टिव होते हैं, एक होता है सोसाइटी पर्सपेक्टिव, एक होता है तुम क्या चाहते हो। तो पहले सोसाइटी वाले को देखते हैं कि वैसे तो लड़कियां नहीं जाती किसी जनाजे में, पर तुम ज़रूर जाना। गुजरे जब सब तुम्हारे घर के सामने से तो तुम बस वहीं रुक जाना, क्योंकि अगर इससे आगे तुम अपनी सीमाएं लांघ कर मेरे साथ आओगी तो समाज की रिवाजें मेरी चिता के साथ साथ तुम्हारा सम्मान भी जला कर राख कर देंगे। मेरा कल बीत गया, आने वाला खत्म है, पर तुम्हारा तो कल अभी आना है, और बाकी सबका क्या है वो तो मेरी चिता के साथ जल ही जाना है। अब हमारा मन क्या कहता है, पर्सपेक्टिव जाए इस तसी कराने कि जल गई चिता मेरी, अब सब मेरी राख को उठाएंगे। मेरे अपने जो सच में चाहते थे मुझे, अब वो से सीने से लगाएंगे, और दिल खुश होगा मेरा अगर तू उस कलश को अपना नूर बना ले। मानूंगा मोहब्बत सच्ची थी तेरी अगर तू मेरे राख को अपना सिंदूर बना ले। शुक्रिया सभी का। दीपक भैया 1 मिनट और ले सकता हूँ? नहीं, आप ही के लिए है। मैं दीपक भैया का बड़े तहे दिल से शुक्रिया करना चाहता हूँ, क्योंकि यार आज से 3 साल 4 साल पहले जब भी पढ़ना शुरू किया था, लिखना शुरू किया था, मेरा सबसे पहला शो कुछ खास पे था। इसके लिए बहुत ज़्यादा शुक्रिया, प्लेटफॉर्म देने के लिए बहुत ज़्यादा शुक्रिया। हालांकि पहली मोहब्बत भी मुझे कुछ खास पे ही मिली थी, उसके लिए भी शुक्रिया।